जेम्स को अपनी कार रोकनी ही पड़ी जब उसे बिल्ली का एक छोटा सा बच्चा एक सुनसान सड़क पर दिखा। मगर जैसे ही जेम्स नन्ही किटन को उठाता है, स्ट्रेंजली घास से बिल्ली के बच्चों का एक पूरा ग्रुप दौड़ता हुआ जेम्स की तरफ आने लगता है, जिससे जेम्स कंफ्यूजन में पड़ जाता है कि आखिर ये इतने सारे बिल्ली के बच्चे यहाँ आए कैसे। और ऊपर से जेम्स उन्हें संभाल भी नहीं पा रहा था, क्योंकि टोटल 13 बिल्ली के बच्चे थे। लेकिन दयालु जेम्स आखिर करता भी क्या, वो बिल्ली के बच्चों को ऐसे सुनसान रोड पे छोड़ भी नहीं सकता था। इसलिए जेम्स को जब उनकी माँ नहीं दिखी, तब सावधानी से वो कैसे न कैसे उन्हें कलेक्ट करके अपनी कार में रख लेता है। नादान बिल्ली के बच्चे कार में घुसते ही जेम्स के सामान से खेलने लगते हैं, जिसके बाद जेम्स बिल्ली के बच्चों को घर ले आता है और एक एक करके गर्म पानी से उन्हें साफ करके उन्हें पौष्टिक दूध पिलाता है। जेम्स ने डिसाइड कर लिया था कि जब तक उसे उनकी माँ नहीं मिलेगी तब तक वो उनकी देखभाल करेगा। दोस्तों, आपको